और सब्जी जो खुद बताते हैं कि मैं किस चीज के लिए फायदेमंद हूँ। पार्ट 2। तो नंबर 1 अवाकाडो। अवाकाडो फल का आकार यूट्रस यानी गर्भाशय जैसा होता है। ये सिंपली कहूँ तो इस फल की बनावट किसी प्रेग्नेंट लेडी के पेट जैसी होती है और पता है ये फल गर्भवती महिलाओं और उनके बच्चे की हेल्थ के लिए बहुत फायदेमंद होता है। नंबर 2 अदरक। अदरक की बनावट पे गौर करना, ये देखने में हमारी आंतों जैसी लगती है और इसे हमारे डाइजेशन और पेट दर्द के इलाज में इस्तेमाल किया जाता है। नंबर 3 अजवाइन। इसके पौधे की बनावट हड्डियों जैसी पतली और लंबी होती है और सिलिका से भरपूर होती है जो हड्डियों और जोड़ों के लिए अच्छा माना जाता है। नंबर 4 केला। इसकी पत्तियों की संरचना काफी हद तक हमारी स्किन की संरचना से मेल खाती है और पता है केले के पत्तों के रस को स्किन पर लगाने से स्किन की जलन और सूजन में फायदा मिलता है और इस रस पीने से स्किन मॉइस्चराइज होती है। नंबर 5 प्याज। पता है प्याज काटने पर वो अंदर से हमारे कुछ बॉडी सेल्स के जैसी दिखती है और प्याज में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स और सल्फर कंपाउंड्स हमारी बॉडी सेल्स के लिए बहुत फायदेमंद होते हैं। हमारे लिए दिए गए प्रकृति के इन इशारों को मेडिकल लैंग्वेज में डॉक्ट्राइन ऑफ सिग्नेचर्स कहते हैं। जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को